بسم الله الرحمن الرحيم. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ آپ نے بہت نام سنا ہوگا، ہزاروں سلام ہوں ان پر، بہت بڑے محسن امت کے. رات میں معمول بنا لیا تھا انہوں نے، پوری رات اکثر عبادت کرتے تھے، عجیب ہمت تھی اور اللہ سے تعلق تھا. اپنے مکان کی چھت پر اکیلے لمبی نمازیں پڑھتے تھے، رو رو کے تلاوت کرتے تھے اور اللہ سے اپنا تعلق بڑھاتے تھے. ان کے مکان کی سے ملا ہوا مکان ایک ایسے شخص کا تھا جو بیچارہ غریب آدمی تھا اور موچی تھا. موچی، موچی سمجھتے ہیں، جوتوں کی مرمت کرنے کا کاروبار تھا بیچارے کا، چھوٹا موٹا کام تھا. تو روز کماتا تھا، کچھ پیسے ملتے تھے اس کو. اب وہ بھی بیچارہ کچھ عادی ہو گیا تھا نشے کا، تو چوری چھپے اس دور میں بھی کہیں نہ کہیں شراب مل جاتی تھی، تو وہ اسی پیسوں سے شراب خریدتا تھا. اور دن میں تو بیچارہ اپنا پیشہ کرتا تھا، کام کرتا تھا، رات میں شراب کے نشے میں دھت ہو کر کچھ گیت گاتا تھا، گانے گاتا تھا، اشعار پڑھتا تھا، جب تک نیند نہ آئے ایسی ہی حرکتیں کرتا رہتا. امام صاحب نے بالکل پڑوس میں ہونے کے باوجود کبھی نہیں ٹوکا. ایک دن ایسا ہوا کہ بالکل آواز نہیں آئی اور رات بھر سناٹا رہا، تو امام صاحب کو فکر ہوئی کہ میرا پڑوسی ہے، کیا بات ہے، آج کوئی بیمار تو نہیں پڑ گیا؟ اس شرابی پڑوسی کے گھر گئے پوری امت مسلمہ کے سب سے بڑے عالم، سب سے بڑے اللہ والے امام اعظم اس گھر کے دروازے پر گئے، دروازے پہ دستک دی، اندر سے کوئی نکلے لوگ. امام صاحب کو دیکھ کر حیران رہ گئے، ارے آپ فرمائیے کیا بات. تو ان کا بھائی وہاں اس شخص کی کوئی آواز نہیں آئی پوری رات، تو میں ذرا فکر مند ہوا کوئی بیمار ویمار تو نہیں ہو گیا، کوئی اور میری خدمت، میرے لائق کوئی خدمت ہو تو بتاؤ. تو گھر والوں نے کہا کہ امام صاحب اب انشاءاللہ اس کی آواز نہیں آئے گی، آپ بھی بہت پریشان ہو لیے اور ہم بھی پریشان ہوتے تھے، اب نہیں آئے. کیوں، کیا ہوا؟ انہوں نے کہا ہم لوگ اس سے بہت تنگ آ چکے تھے، نہ خود سوتا تھا نہ ہمیں سونے دیتا تھا. ہم نے آج اس کی رپورٹ لکھائی تھی، سرکاری پولیس آئی اور اس کو گرفتار کر کے لے گئی، اب وہ جیل میں رہے گا. اس زمانے کی جیلوں میں اصلاح کی محنت ہوتی تھی، آتے تھے لوگ جرائم کر کے، نکلتے تھے لوگ نیک بن کے، تو اب وہ جیل میں رہے گا، انشاءاللہ وہاں سے سدھر کے آئے گا. امام صاحب کچھ نہیں بولے، خاموش ہو گئے، واپس چلے گئے. اگلا دن گزرا، امام صاحب کی اپنی علمی مشغولیات، پھر رات آئی. اب اگلی رات میں جب دن آیا، نہیں دن ہی میں، پہلی رات گزرنے کے بعد دن میں، امام صاحب چپ چاپ شہر کے حاکم کے پاس گئے، جیسے ضلع کا کلیکٹر ہوتا ہے، اس کے پاس گئے. اس نے دور سے امام صاحب کو آتے ہوئے دیکھا تو بہت حیران ہوا، توڑ کے اس نے استقبال کیا، شکایت کی کہ امام صاحب آپ خود کیوں تشریف لائے، آپ مجھے اشارہ کر دیتے میں آ جاتا، کسی سے کہلوا دیتے، سر کے بل حاضر ہوتا. وہ کلیکٹر جانتا تھا کہ یہ وہ بندہ ہے کہ جو پورے عالم اسلام کے خلیفہ کے پاس بھی نہیں جاتا، خلیفہ ہی ان کے پاس آتے ہیں.
ये मेरे पास आप क्यों तशरीफ लाए? तो इमाम साहब ने कहा कि देखो, जिसकी जिसका काम होता है उसी को जाना चाहिए। तो वो और हैरान हुआ कि आपका काम और मुझसे, हुक्म फरमाइए, बताइए क्या काम है, मैं हैरान हूं। तो उस इमाम साहब ने कहा कि भाई, एक मेरा पड़ोसी है, ये हुलिया है, ये नाम है, मुझे पता चला है कि आपने उसको गिरफ्तार करवाया है, जेल में भेजा है। तो उसने तहकीक करवा के अपने कहा, हाँ बिल्कुल सही है, वो गिरफ्तार हुआ रात और जेल में है। तो इमाम साहब ने कहा कि क्या आप मेरी जमानत पर उसको छोड़ सकते हैं? तो उस शख्स ने कहा कि इमाम साहब, आपको शायद पता नहीं है, वो बहुत शराबी कबाबी आदमी है, घर वाले परेशान हैं। तो इमाम साहब ने कहा, मुझे सब मालूम है, फिर भी आप मेरी जमानत पर उसको छोड़ दें तो बड़ी इनायत हो। तो उस कलेक्टर ने कहा कि इमाम साहब, आप कैसी बात फरमा रहे हैं, आपका हर जुमला हुक्म है, आपका फतवा मुल्क का कानून होता है, तो मुझे क्या इश्काल है, आप तशरीफ ले चाहिए घर, मैं भेजता हूं उसको। इमाम साहब ने कहा कि नहीं, मैं इंतजार कर रहा हूं, मैं उसको अपने साथ लेके जाऊं। बैठ गए इमाम साहब, उसने बुलवाया उसको और वो आ गया। वो देख के शर्मिंदा हो गया, सर झुक गया, वो समझा कि पता नहीं इमाम साहब मेरी क्या शिकायत करने आए हैं, क्या मामला है। हाकिम ने कहा कि जाओ, तुमको रिहा किया जाता है। इमाम साहब उठे और उसको साथ लेके चल दिए। पूरे रास्ते एक जुमले की नसीहत इमाम साहब ने की हो, ऐसा कोई सबूत नहीं मिलता। कुछ नहीं कहा, खामोश उसको लेकर उसको उसके घर पहुंचाया, अपने घर में दाखिल हो गए। फिर दिन का बकिया हिस्सा गुजरा, फिर रात आई। अगली रात में फिर सन्नाटा, फिर कोई आवाज नहीं। इमाम साहब तो इंतजार कर रहे थे कि फिर आज शोर मचेगा। तो जब दूसरी रात में फिर सन्नाटा रहा, तो इमाम साहब अगली सुबह को फिर पहुंचे उसके घर। आज जो दस्तक दी और अंदर से लोग निकले, तो इमाम साहब ने देखा कि दरवाजा खुला हुआ है, बाकी लोग तो सो रहे हैं, लेकिन वो खुदा का बंदा जा नमाज पर खड़ा हुआ रो रहा है। इमाम साहब इंतजार में रहे, उसने सलाम फेरा, दौड़ के आया। इमाम साहब ने कहा, मैं तुम्हारी खैरियत पूछने आया हूं, आज भी कोई आवाज नहीं आई, मुझे डर लगा कि तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारे साथ कोई बुरा सलूक फिर तो नहीं कर दिया। तो उसने कहा, इमाम साहब, अल्लाहु अकबर कबीरा, पूरी उम्मत के इमाम आजम की मोहब्बत के नशे के बाद अब मुझ कमीने को शराब के नशे की कोई जरूरत नहीं। आपने अपनी मोहब्बत का जो नशा मुझे पिलाया है, जिस इज्जत से आपने मुझ जैसे गुनहगार की फिक्र की है, मैं अब तक नशा क्यों पीता था, मैं शराब क्यों पीता था, सिर्फ इसलिए कि मैं शहर का इंतहाई गरीब और हकीर समझा जाने वाला इंसान था, हर एक मुझे जलील समझता था, और मैं अपनी जिल्लत के गम का बोझ हल्का करने के लिए रात में शराब पीता था। अब कहां मैं जलील, क्या मुझसे बढ़कर भी पूरे आलम इस्लाम में कोई इज्जत वाला शख्स है, अब मुझे शराब की क्या जरूरत है। लोगों, यह है दीन की मेहनत, यह है इकराम मुस्लिम, यह है दीनदारी, यह है अखलाक, जिसके जरिए से उम्मत जुड़ती थी। असल मुसीबत आज उन लोगों की खराबी नहीं है जिनको हम दुनियादार समझते हैं, आज की असल मुसीबत जो है वो हम झूठे और खोटे दीनदारों की झूठी दीनदारी है। यह है असल मसला। और ये जब तक हम किसी अल्लाह वाले के हवाले अपने आप को नहीं करेंगे, अपने आप को नहीं मिटाएंगे, नए सिरे से दीन को नहीं सीखेंगे, हम किसी के शागिर्द नहीं बनेंगे, हम अपना तकब्बुर नहीं छोड़ेंगे, जब तक हम वाकई किसी दिल वाले से अपने दिल की इस्लाह नहीं कराएंगे, तब तक हकीकी और मुकम्मल दीनदारी नहीं आ सकती। तब तक वही झूठी वाली दीनदारी, वही अधूरी दीनदारी,
जिसके जोम में हम फंसे हुए हैं और जिसकी वजह से हमारी तरक्की नहीं हो पा रही, तब तक हम उसी में लगे रहेंगे। दुआ है कि रमज़ान मुबारक के अशरे अखीरा की इन रातों की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला अपने करम से हमें ये झूठी दीनदारी से सच्ची तौबा अता फरमाए। गुनाहों से तौबा कर चुके, अब झूठी दीनदारी से तौबा करो। सुन शक्ल बना लेते हैं हम बड़े बुजुर्गों की और अल्लाह जाने अंदर क्या होता है। ये बड़ी खतरनाक बात है, ये बड़ी खतरनाक बात है। लोगों, मैं तुम्हारा दिल दुखाना नहीं चाहता, हो सकता है कि सबसे बड़ा मुजरिम मैं खुद हूं। असली दीनदारी जिसमें तवाज़ो, सखावत, ईसार, हमदर्दी, वालिदैन की खिदमत, यह दीनदारी। क्या कभी किसी को यह तौफीक होती है कि रात में सोते वक्त वो अपने अब्बू जी के पास जाए, अपनी अम्मी के पास जाए, अम्मी जरा सर में तेल लगाने आया हूं, आपके सर में तेल लगा दूं, आपके मैं पैर दबा दूं, अम्मी आपने बड़ी मुश्किल से हम लोगों को पाला है, अम्मी दिन भर आप हमें हमारे कामों में लगी रहती हैं, जरा सा सर दबवा लीजिए, जरा सा मुझे खिदमत का मौका दे दीजिए। माँ हजारों सलाम उसकी मोहब्बत पर, नहीं नहीं बेटा बेटा तुम अपने कमरे में जाओ, बहू तुम्हारा इंतजार कर रही है। अजीब बात है, क्या है माँ, हमने माँ का की कदर करने के लिए उसका इंतकाल हो जाने की आदत डाल ली है। हम तब कदर करते हैं जब माँ का जनाजा घर से निकलता है और तब पता चलता है गई, पुरखलूस मोहब्बत करने वाली हस्ती गई। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, इतने बड़े इमाम, जिस दिन इमाम अबू हनीफा का इंतकाल हुआ उसी दिन इमाम शाफी पैदा हुए। जिंदगी भर का उनका मामूल था कि रात में सोने से पहले वो अपनी वालदा के पास जाते थे और अपनी माँ का सर दबाना, सर में तेल लगाना, खिदमत करना और आखिर में चलते चलते उनके पैरों के तलवे चाटते थे, अपनी जुबान से चाटते थे। माँ कहती थी, बेटा ये तुम क्या कर रहे हो, तुम इतने बड़े आलिम होकर मेरे पैर चाट रहे हो, तलवे चाट रहे हो। तो वो कहते थे कि अम्मा मैं आपके तलवे नहीं चाट रहा, आकाए मदीना ने ये कहा है कि जन्नत माओं के पैरों के नीचे होती है, मैं तो अपनी जन्नत चाट रहा हूं, मुझे इससे महरूम न कीजिए। ये करोगे इंशाल्लाह, ये है काम करने के। फिर देखना वो जो माँ की दुआ मिलेगी तुमको, उससे कारोबार के दरवाजे भी बंद दरवाजे खुलेंगे, उससे बीमारियां दूर होंगी, उससे दीन और दुनिया दोनों में तरक्की होगी। अजीब मुसीबत है, मैं क्या इस बात में बात निकलती है, जिनको हम बुजुर्ग समझते हैं उनसे दुआ कराने का मामूल है और वो भी अजीब मामूल है। हर शख्स मिलते ही कहता है खास दुआ कीजिएगा, खास दुआ कीजिएगा, मेरे लिए खास दुआ कीजिएगा। अच्छा भाई, आम दुआ किसके लिए करें? आप हमारे खास आदमी हो, जिंदगी में पहली और आखिरी बार देखा है आपको और आप कह रहे खास दुआ कीजिए, काहे के लिए खास दुआ करें? क्या रिश्ता है हमारा आपका खास? आज आप सोच रहे होंगे हजरत का मूड क्या है, अभी तो मैं डंडा लेके नहीं आया हूं, उसकी भी जरूरत है। हजरत उमर के जमाने में कोड़े की जरूरत पड़ गई थी तो इस जमाने में डंडे के बगैर काम चलेगा? खास दुआ कीजिए। अरे क्या यार, उलमा से पूछो कि कभी साहबा इस तरह हुजूर से दुआ की दरख्वास्त करते थे? ये सब रस्म है, बनावट है, बनावट। अजीब बात, अपनी मां से कभी दुआ की दरख्वास्त किए तुमने? हजार बुजुर्ग एक तरफ और मां एक तरफ, अपनी मां से दुआ कराओ। यहां से वापस जाने के बाद अगर मौतकिफ हो तो जाओ और सबसे पहले अपनी मां के कदमों को चूमो, मां की दस्तबोसी करो और मां से कहो कि मैं, हमने आपका मुकाम नहीं पहचाना, पहले तो माफ कर दीजिए और दूसरी बात यह है अभी इसी वक्त अपने आंचल फैलाकर मेरी हिदायत और मगफरत की दुआ कर दीजिए। मां क्या चीज है जानते हो? अगर बारिश रुकी हुई हो और तुम अपनी मां के वास्ते से दुआ मांग दो
तो मैं तुमको यकीन दिलाता हूं अल्लाह बारिश भेज देंगे। मां ऐसी हस्ती है, हमने अपनी माओ की कदर नहीं जानी। ये सब झूठी दीनदारी है, ये झूठी दीनदारी की कमियां हैं। झूठी दीनदारी वाला तो मां से बदतमीजी से बात कर लेता है, उलट के जवाब दे देता है, ऊंची आवाज में बात कर लेता है। दीनदार है वो, मस्जिद की जमात का जिम्मेदार है और मां का दिल दुखाता है, ये झूठी दीनदारी। अल्लाह करे कि ये बात जो आज मैंने कही है ये दिल में बैठे और ये आप अपनी डायरी में नोट करें, भूल ना जाएं और बाद में अपनी दीनदारी को इसकी रोशनी में मुकम्मल करें। अल्लाह ताला मुझे भी इसकी तौफीक अता फरमाए और आपको भी। आज कोई इज्तिमाई दुआ नहीं होगी, कोई इज्तिमाई दुआ रस्म नहीं है, मैं रस्मों के मिटाने की कोशिश करता हूँ। आज इज्तिमाई दुआ जुमे में हो चुकी, दुआ मजलिस की पढ़ लीजिए और उठ जाइए और फिर इंफरादी आमाल कुछ करने हो करिए। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।